हे गैस तो वेलकम टू न्यू गेमिंग वीडियो। तो कैसे आप लोग, जैसे कि आप लोग पता है कि भाई आजकल वीडियो बहुत कम ला रहा है क्योंकि गैस आप लोग सपोर्ट ही नहीं कर रहे हो, तो क्या ही होगा गैस। आप लोग देख सकते हो 830 सब्सक्राइबर होता है कम कम होता है गैस, ऐसे में क्या ही होगा। आप लोगों को मैंने पहले वाले वीडियो में बोल रखा है कि आप लोगों का एक सब्सक्राइबर हमारे लिए मोटिवेशन होता है गैस। सब्सक्राइबर छोड़ो, आप लोग का एक व्यूज़ से हमारा मोटिवेशन होता है गैस। आप लोग जब सपोर्ट ही नहीं करोगे तो आपका भाई कहाँ से लाएगा वीडियो, आप ही बताओ। इसीलिए गैस आप लोग अपने भाई को सपोर्ट करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। तो क्या ही बोलूँ गाइस। चलो थोड़ी देर गेम का एंटरटेनमेंट लेते हैं गैस। ये पेड़ के बीच से निकालेंगे गाड़ी को। अरे गैस ठुक गया, इसे इसे उड़ाएंगे। उड़ गया गाइस, फाइनली उड़ गया ये। चल सीधे, चल सीधे, स्पीड पकड़ स्पीड। 100 गाइस, 140 पार हो गया, 50 पार हो गया गाइस, 76। भाई साहब कम हो गया गाइस, कम हो गया, चढ़ान था ना इसलिए कम हो गया गाइस। 40 पे 40 फिर से। चलो गाइस, बने रहे वीडियो में ऐसे ही। जितने भाई पेज पे नया आए वो सब्सक्राइब कर लो, अपने भाई को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करो। अभी गेमिंग 00 को आपका भाई ऐसे ही आप लोगों के बीच अच्छा से अच्छा गेमिंग वीडियो लाएगा, मज़ा आएगा आप लोगों को भी। फाइनली ड्रीम पूरा करते हैं, तो आप लोग वीडियो में ऐसे ही बने रहेगा।